हेलो एवरीवन। आज हमें कंप्लीट करना है फ्रॉम क्वेश्चन नंबर 51 टू 100। लास्ट क्लास में हमने 50 क्वेश्चन कंप्लीट किए थे विद डिटेल सॉल्यूशन। सो लेट्स स्टार्ट फ्रॉम क्वेश्चन 51। द क्वेश्चन इज अ ट्रेड्समैन मार्क हिज गुड 25% above the cost price and allows his customers a 12% reduction on their bills. What percentage profit does he make? Okay, this is the question. So cost price क्या दिया हुआ है गुड का? हम मान लेंगे let the cost price of the good be 100. Okay, so what will be the marked price? It is given that a tradesman marks his good 25% above. तो जो cost price है उसमें 25% above है, so the mark price will be what? 125 rupees. ठीक है, cost price 100 है और mark price 125 है. अब हमें selling price पता करना है. क्वेश्चन में दिया है एंड अलाउज हिज कस्टमर अ 12% रिडक्शन ऑन देयर बिल्स. तो जब 12% रिडक्शन है 100 से, जब 12% रिडक्शन है तो बचा हमारे पास 88%. ठीक है, तो वो हमारा एसपी का हो जाएगा, मीन्स 88% ऑफ 125. इसको निकालेंगे 88/100 इंटू 125. 5 are 25. 22 into 5 that is 110. ठीक है, अब एसपी आ गया हमारे पास. नाउ प्रॉफिट परसेंट आपको पता है, when you can see in the question SP is greater than CP. CP 100 है और SP 110 है, तो प्रॉफिट परसेंट क्या हो जाएगा? 110 minus 100 that is 10%. ऑप्शन 4. Number 52. 4 animals have been given out of which 3 are alike. इस क्वेश्चन में 3 एक जैसे हैं in some manner and 1 is different. So let's see what is different. If you see lion, tiger and leopard, so all these are belonging to a cat species. Lion, tiger and leopard, ये तीनों ही cat species को belong करते हैं. But fox is not from all these three. Fox is odd one, तो हमारा fox आंसर हो जाएगा. ओके, odd one आउट करना था. So out of all the 4 options, 3 are from the cat species. The odd one is fox. So that will be our answer. Next, see question number 53. The United Nations has dash principal organs. So the answer of this question is, United Nations में कितने principal organs है? The answer of this question is 6. Okay, you will remember the names also. You can note it down. This is important. First is General Assembly. Second is the Security Council. Third one, the Economic and Social Council. Fourth one is Trusteeship Council. Fifth one is the Secretariat. Sixth one is the International Court of Justice. Okay, ये 6 नाम important है, याद रखेंगे. That United Nations has 6 principal organs. और वो organs क्या क्या है? Just remember the names. Next, 54. Okay, this question is from trigonometry. You have to evaluate the following. Let's see. Cos inverse 1 root 2, second verse minus root 2. You have to find out its value. So how you will calculate it? First you will write it cos inverse 1/2. यहाँ पे जो वैल्यू दी हुई है 1/2, उसको हम क्या लिख सकते हैं? It can be cos pi by 4. Okay,
Why it is like that? क्योंकि यहाँ पे हम थीटा रख करके वैल्यू फाइंड आउट करेंगे. सो इफ वी सी 1/√2, it can be written in principal value as cos pi upon 4 plus second was the next value is minus √2, that can be written as sec 3 pi 4. Okay, 3 pi upon 4. Now what is left with us? The values will get cancelled. यहाँ पे बचेगा pi upon 4 plus 3 pi upon 4. We'll take LCM. Pi plus 3 pi is equals to 4 pi upon 4. 4 will get cancelled. We are left with pi. And your first option is the correct answer. Okay. First option is the correct answer here. और इसकी values को find करने के लिए you need to remember the values, keep theta, okay, and just calculate it. Next question number 55. What is the median for the following series? तो सीरीज है हमारे पास क्या 2 5 4 1 8. तो पहला स्टेप क्या होता है मीडियन कैलकुलेट करने में? वी हैव टू अरेंज द नंबर्स इन असेंडिंग और डिसेंडिंग ऑर्डर. सो फर्स्ट वी विल अरेंज इट. It will be written as 1 2 4 5 and 8. Okay. Now next step, टोटल नंबर कितने हैं? 1 2 3 4 5. ऑड है, सो ऑड मीन्स n plus 1 upon 2. 5 plus 1 upon 2, that is 6 upon 2. 2 3s are 6. Third term, what is the third term? 4. 4 is your median. Okay, option 3. 4 is your median here. Option 3 is the correct answer. Next question 56. A train is traveling at a speed of 45 km per hour. This is the speed of the train. Speed क्या दी हुई है? 45 km per hour. We have to calculate the distance that will be covered by the train in 64 seconds. Time is given 64 seconds. So to convert second into hour, what we will do? We will divide the time with 60 minute and 60 second. That is like 3600. Okay, 64 upon 3600. वाई? बिकॉज हम सेकेंड से कहाँ जा रहे हैं? आवर्स में जा रहे हैं. अगर हम सेकेंड से मिनट में जाते तो हम 60 से इसको डिवाइड करते, बट वी आर गोइंग टू आवर्स, सो 60 into 60, that is 3600. Okay. Now what's next? Distance. We have to calculate the distance. Distance is equals to speed into time. स्पीड दी हुई है 45 इंटू टाइम है हमारा 64 upon 3600. We will solve it 3 times. Okay. Then 3 5s are more on when you will cut. 4 6 are 24. Okay, so we are here with 5 into 16 upon 100. 5 2s are 8 upon 10 means 0.8. That is your first option, 0.8 किलोमीटर. ये आपका आंसर हो जाएगा. Okay, now we will see question 57. From the given options, select the developer of Param 10,000, a supercomputer of Indian origin. So what will be the answer of this question? Second option, CDAC, Pune. Okay, the Param 10,000 was fabricated by the Center for the Development of Advanced Computing. So who was the developer here? CDAC, Pune. ठीक है. इसकी कैपेबिलिटी क्या है? कैपेबिलिटी ऑफ 100 गीगा फ्लॉप्स. ओके, गीगा इज योर बिलियन. ओके, बट कैन बी अपग्रेडेड टू टेरा फ्लॉप्स. ठीक है, इसके आगे भी इसका डेवलपमेंट हो सकता है. सो परम हैज 10,000. परम 10,000 वॉज डेवलप्ड इन 1998. ईयर भी याद रखेंगे 1998. ठीक है.
एंड हु इज नोन एज अ फादर ऑफ सुपर कंप्यूटर? फादर ऑफ सुपर कंप्यूटर, ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखेंगे, विजय बी भटकर, विजय पी भाटकर, फादर ऑफ सुपर कंप्यूटर इन इंडिया. नेक्स्ट क्वेश्चन 58. Four letter cluster have been given, out of which three are alike in some manner and one is different. Okay, so we will see what is making them common. The first one is HLG, next is KQJ, RXQ, and CIB. Okay, so when you will see first one, from H to L, अगर हम H से L तक आ रहे हैं तो we are +4. Okay, from H to L +4, and from L to G, तो आपको पता है पहले G आता है तो इट इज लाइक G to L. अगर हम G से L तक आते हैं सो इट इज +5. ओके, नाउ नेक्स्ट K से Q में, Q तक अगर हम काउंट करेंगे सो वी नीड +6, एंड फ्रॉम J टू Q वी नीड +7. सेम फॉर R to X +6, Q to X +7, C to I +6, and from B to I +7. So these three are making a common difference, but the one that is first option is odd here because it is not with the same difference between the letters. तो ये हमारा आंसर हो जाएगा फर्स्ट ऑप्शन LHLG. नेक्स्ट क्वेश्चन 59. द रूट्स ऑफ द इक्वेशन बताना है हमें यहाँ पे. रूट्स ऑफ द इक्वेशन क्या हो जाएगा? व्हाट इज द क्वेश्चन गिवन? x square minus 7x plus 12 is equals to 0. So the mid term we will split. Okay, mid term को split करेंगे. It can be written as, आपको पता है mid term कैसे split करते हैं? We have to just find out the LCM of the last term and the first term. Last term is 12 and first term is 1. So 12 into 1 12. इसको इसका फैक्टराइज कर लेंगे. 2 6 are, 2 3 are, 3 1 are. अब हमें इस नंबर को ऐसे सेट करना है दैट कुड मेक 7. ओके, सो यू नो 2 2s are 4 एंड 4 + 3 7 होता है, बट यहाँ पे -7 है. इट मीन्स दोनों ही नंबर को हम नेगेटिव रखेंगे. इट विल बी रिटन एज -3x -4x + 12 इज इक्वल्स टू 0. सो x इंटू एक्स -3, ये हम कॉमन ले सकते हैं. x इस पेयर में, इसको ऐसे लिख सकते हैं माइनस, दूसरे में भी वही कॉमन आ जाएगा, -4x +12. ठीक है. नाउ नेक्स्ट x -3 इज कॉमन एंड नेक्स्ट इज x -4. तो यहाँ पे हमारे पास x की वैल्यू क्या आ जा रही है? 3 और 4. दैट इज योर फर्स्ट ऑप्शन. ओके, x की वैल्यू 3 और 4 आ रही है. सो दैट आर द रूट्स ऑफ द इक्वेशंस. नेक्स्ट क्वेश्चन 60. व्हाट वाज द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 बेस्ड ऑन? ठीक है, ये एक्ट किस पे बेस्ड था? सो द आंसर इज द प्रिंसिपल ऑफ फेडरेशन एंड पार्लियामेंट्री सिस्टम. याद रखेंगे कि स्टैटिक क्वेश्चन है. द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 वाज बेस्ड ऑन द प्रिंसिपल ऑफ अ फेडरेशन एंड पार्लियामेंट्री सिस्टम. ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 61. Which native Indian dynasty issued their own coins with portraits of their rulers on them? So the answer is Satavahana dynasty. Okay, the Satavahanas were the earliest Indian rulers who issued their own coins along with the portraits of their rulers. ठीक है, ये कब स्टार्ट हुआ था? It was started with the king गौतमीपुत्रा सताकारनी. ठीक है, गौतमीपुत्रा सताकारनी किंग जो थे उनके टाइम पे ये स्टार्ट हुआ था. और इन विच डायनेस्टी? याद रखेंगे सतवाहना डायनेस्टी. एक स्टैटिक क्वेश्चंस को आप ध्यान से पढ़ेंगे. नाउ वी विल सी क्वेश्चन नंबर 62. द स्टडी ऑफ सेल्स इज कॉल्ड. स्टैटिक क्वेश्चन है साइंस का, याद रखेंगे. द स्टडी ऑफ सेल्स इज कॉल्ड साइटोलॉजी. फर्स्ट ऑप्शन, स्टडी ऑफ सेल्स इज कॉल्ड साइटोलॉजी. इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है साइटोलॉजी. ओके,
व्हाट डू यू नो अबाउट सेरोलॉजी? सेरोलॉजी क्या होता है? ये एक साइंटिफिक स्टडी होता है ऑफ एंटीबॉडीज एंड अदर सब्सटेंसेज इन द सीरम. तो आप इसको ये भी कह सकते हैं दैट सेरोलॉजी इज द साइंटिफिक स्टडी ऑफ सीरम एंड अदर बॉडी फ्लूइड्स. साइंटिफिक स्टडी ऑफ सीरम एंड अदर बॉडी फ्लूइड. ठीक है, सेरोलॉजी ये होता है. साइटोप्लाज्म. साइटोप्लाज्म इज द liquid substance that fills inside of a cell. ठीक है, cytoplasm is composed of water, salts and various organic molecules. तो ये कोई study नहीं है, but it is a liquid that is that fills inside the cell, cytoplasm. What about etiology? Etiology is a scientific study of cause of disease. ये किसकी पढ़ाई करती है? ये cause of disease की पढ़ाई होती है. Cause of disease, that is a scientific study of cause of disease. Okay, so cytology is the study of cells, serology is the study of serum, cytoplasm is a liquid substance that fills the cell, and etiology is the study of scientific study of the cause of disease. Next, question number 63. Pushkar Mela is held in Pushkar. Which district does it come under? ये भी एक स्टैटिक क्वेश्चन है और इस पुष्कर नाम आपने बहुत बार सुना होगा, पुष्कर मेला. So that is from which district? It is Ajmer. Okay, and Ajmer is in Rajasthan. याद रखेंगे, एक स्टैटिक क्वेश्चन है. पुष्कर is located in Rajasthan's Ajmer district in midst of Aravalli range. पुष्कर मेला is celebrated from कार्तिक एकादशी. कार्तिक एकादशी जो पड़ती है तब से to कार्तिक पूर्णिमा तब तक इसका सेलिब्रेशन होता है. एंड द पुष्कर मेला लास्ट 7 days. कितने दिन तक चलता है ये? इट लास्ट 7 days, 7 दिन तक. कब से कब तक रहता है? कार्तिक एकादशी से लेकर कार्तिक पूर्णिमा तक पुष्कर मेला सेलिब्रेशन होता है. अजमेर, राजस्थान. नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 64. द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया कॉन्स्टिट्यूटेड नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो इन. अगेन अ स्टैटिक क्वेश्चन. ईयर याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है. 1986. द नारकोटिक कंट्रोल ब्यूरो वॉज created in March 1986. Okay. Okay. Next. Next question number 65. Which of the following was introduced to separate electorates to widen the gap between Hindus and Muslims? Question number 65. The answer of this question is fourth option, the Morley-Minto reforms. Okay, Lord Minto reform introduced a system of communal representation for Muslims by accepting the concept of separate electorate. ठीक है, क्या हुआ था इस जो ये रिफॉर्म्स है, द मोरले मिंटो रिफॉर्म, ड्यूरिंग दिस टाइम इट वाज एक्सेप्टेड दैट द कॉन्सेप्ट ऑफ सेपरेट इलेक्टोरेट्स फॉर मुस्लिम्स. ओके, अंडर दिस मुस्लिम मेंबर्स वर टू बी इलेक्टेड ओनली बाय मुस्लिम वोटर्स. इसके अंदर क्या था कि जो मुस्लिम मेंबर्स थे उनको सिर्फ और सिर्फ मुस्लिम वोटर्स इलेक्ट करते थे. सो दैट वाज इन द दिस टाइम. याद रखेंगे नाम, द मोरले मिंटो रिफॉर्म इंट्रोड्यूस किया गया था टू सेपरेट इलेक्टोरेट्स टू वाइडन द गैप बिटवीन हिंदूज एंड मुस्लिम्स. नेक्स्ट 66. If 58 out of 100 students in a school are boys, then express the part of the school that consists of boys in decimal. It's a very easy question. आपको पता है टोटल स्टूडेंट इज 100 एंड आउट ऑफ दैट 58 इज योर बॉयज. हमें इसे डेसिमल में एक्सप्रेस करना है. सो इट विल बी 0.58. नंबर ऑफ जीरोज इन 100 is 2. So the number of decimal place will also be 2. 0.58 is your first option. Okay, 0.58. Next question 67. The LCM of two number is 96 and their HCF is 8. LCM or HCF दिया हुआ है. If one of the number is 32, what is the other number? You know the formula. Product of two number is equals to HCF into LCM. So what is the first number given? 32. Into second number we have to calculate. HCF is 8, LCM is 96. Simple, 8 into 96 upon 32. 8 4s are 32, 4 4s are 16. So B की वैल्यू क्या आ गई?
sorry, 4 2s are 8 and 1 carry, so 4 4s are 16, 24. Fourth option is your answer. Okay, 24 is the second number. Next, question number 68. Under which plan for the first time was the private sector given priority over the public sector? किस प्लान में हुआ था ये? This has happened in the 7th 5-year plan from 1985 to 1990. 1985 to 1990, that was a 7th 5-year plan. Under this, private sector given priority over public sector. Important है, static question है. Next, question number 69. National Handloom Day is celebrated every year on. So the year every year on which date? Date याद रखेंगे 7th August. Okay. 7th August is observed as National Handloom Day. It is celebrated annually to commemorate the Swadeshi movement launched in 1905. ये क्यों मनाया जाता है? To commemorate the Swadeshi movement जो कि 1905 में हुआ था. Next, question number 70. Find the 9th term of an arithmetic progression with the first term as 5 and the common difference as 4. तो आपको पता है फॉर्मूला. पहले आपको 9th term पता करना है. This is clear. We have to find the 9th term. What is the first term? First term को हम A बोलते हैं. It is given first term is 5 and you know the difference D दिया हुआ है 4. फॉर्मूला क्या हो जाएगा 9th term के लिए? 9th term के लिए फॉर्मूला हो जाएगा मीन्स T9 is equals to A plus 8D. ये उसका फॉर्मूला होगा. सिंपल हमें वैल्यू में पुट कर देना है 8 plus 8D. A क्या दिया हुआ है 5, डिफरेंस क्या है 4. अगेन 5 plus 8 4s are 32. 32 plus 5, that is 37. Third option is your answer. Okay, 37 is your answer here. Okay, now we will see question number 72. A bacterial population increases at the rate of 6% in the first 10 minutes and then 10% in the next 10 minutes. What is the overall percentage increase in the population at the end of 20 minutes? ठीक है, तो overall percentage increase दिखाना है. First percentage plus second percentage into plus first into second percentage upon 100. तुम्हारे पास वैल्यूज दी है. पहले 6% इंक्रीमेंट हो रहा है, सेकेंड 10% हो रहा है. 6 into 10 upon 100%. सो कैलकुलेट कर देंगे 16 प्लस 6 अपॉन 10. 6 अपॉन 10 को हम लिख सकते हैं 0.6 मीन्स 16.6%. दैट इज फोर्थ ऑप्शन 16.6%. नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 73. If the length of the tangent from 2 5 to x square plus y square minus 5x plus 4y plus k is equals to 0 is root 37 units, then value of k is. यहाँ पे हमें k की वैल्यू पता करनी है. ओके, सो वी विल राइट इट. आपको पता है ये x है और ये y है, तो सिंपली हम इसमें वैल्यू पुट कर देंगे x स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर माइनस 5x प्लस 4y प्लस k इज इक्वल्स टू 0. x और y की वैल्यू पता है is equals to 37. जो रूट 37 है फॉर्मूला के अकॉर्डिंग वो रूट 37 का स्क्वायर हो जाएगा. ओके, सो रूट रूट विल गेट कैंसिल हियर. वी विल बी लेफ्ट विथ 37 ओनली. नाउ लेट्स पुट द वैल्यू ऑफ x एंड y. x स्क्वायर मीन्स 2 होल स्क्वायर प्लस 5 होल स्क्वायर माइनस 5 इंटू 2 प्लस 4 इंटू 5 प्लस k is equals to root 37 square means 37. Okay, now we will solve it. 2 2s are 4 plus 5 5s are 25 minus 5 2s are 10 plus 4 5s are 20 plus k is equals to 37. यहाँ पे 25 और 4 को ऐड कर लेंगे 29. here plus minus 29 plus 20 को भी ऐड कर लेंगे, विल गेट 49 minus 10 plus k is equals to 37. Okay, 49 minus 10, 39
plus k is equals to 37. So k is equals to 37 minus 39, that is minus 2. Okay, so minus 2 is your answer. Option 3 is your answer, minus 2. Now next, question number 74. Dash is the first synthetic fiber made by man. Answer is nylon. Second option, nylon is the first synthetic fiber made completely of chemicals, so it is called the first synthetic fiber. ठीक है, it was developed by, नाम भी याद रखेंगे, Alice Carruthers. Okay, Alice Carruthers, the person who has developed this. Next, question number 75. In a certain code language, if U, V, W is written as X, Y, Z, then how will you write true? True को कैसे लिखेंगे? So let's see. From U to X we take plus 3, right? From V to Y we take plus 3, and from W to Z also we take plus 3. So the same pattern will be followed in true. T से अगर हम plus 3 का count करेंगे, so what will be the next letter? W. R में plus 3 करेंगे, next letter U. U में plus 3 करेंगे, next letter X. E में plus 3 करेंगे, next letter H. So it is W, U, X, H, the first option. Okay. Next, question number 76. Which of the following is not an eye condition disease? Eye condition disease नहीं है. That's a goiter. You know, that is there in the throat. So a goiter is a irregular growth of the thyroid gland. It is usually not a tumor or cancer. The most common cause of goiter is a lack of iodine in the diet. Iodine की कमी से होता है और ये गले में होता है. That's a thyroid, in the thyroid gland. Okay. So it is odd one. बाकी जो सारी बीमारियां हैं that are related to eye, ये तीनों ही eye से related बीमारियां हैं. Next, question 77. In a certain code language, if Kanpur is written as, कानपुर को अगर हम किसी सेंटर कोड लैंग्वेज में लिखते हैं LZOOVQ, so how are you going to write down लखनऊ? तो लखनऊ को कैसे लिखेंगे? Let's see what pattern is followed. K, if you see the pattern, KL plus 1, from if you see from Z to A plus 1, N to O plus 1, O to P plus 1, U to V plus 1, and from Q to R plus 1. ठीक है, तो पहले में हम डाउनवर्ड प्लस 1 आ रहे हैं, एंड नेक्स्ट पैटर्न में हम फ्रॉम डाउन टू अपवर्ड जा रहे हैं प्लस 1 में. ठीक है, ये पैटर्न हमें फॉलो करना है. तो नेक्स्ट क्या हो जाएगा? LM, एंड T से पहले क्या आता है? U से पहले क्या आता है? T. C के बाद D, J के बाद K, N के बाद O, N के बाद O, एंड W के बाद X. ठीक है, सो दिस इज विच ऑप्शन? दिस इज सेकेंड ऑप्शन, MTDJONX. ठीक है, ये हमारा आंसर हो जाएगा. ये हमारा पैटर्न इसमें फॉलो हो रहा है. नेक्स्ट क्वेश्चन, you need to learn the alphabetical positional value so that as you see the question you can find it out कौन सा पैटर्न उसमें फॉलो हो रहा है. नेक्स्ट 78 is A alone can complete a work in 12 days. A कितने दिन में वर्क कर सकता है? 12 days. and B alone can complete the same work in 18 days. They started working together. Okay, एक साथ काम कर रहे थे, but A left after 3 days. So in how many days will B alone be able to complete the remaining work? So A plus B were working together. This is also given in the question. तो हमें ये पता करना होगा कि A और B का एक साथ 3 दिन का काम कितना होगा. Okay, for 3 days we will find out what will be their work. So 3 into 1/12, एक दिन का काम A का कितना है, प्लस B का कितना है, 1/18. इसको कैलकुलेट करेंगे, व्हाट वी विल गेट, 3 और 12 का 12 और 18 का एलसीएम हो जाएगा 36,
यहाँ पे आ जाएगा 3 + 2 दैट इज 5/36 6, सो इट इज 5/12। ठीक है, ए और बी का 3 दिन का काम है 5/12। तो रिमेनिंग वर्क हमें निकालना है। रिमेनिंग वर्क हाउ वी विल फाइंड आउट, 1 माइनस, हमारे पास टोटल जो वर्क है वो 1 है, वी विल माइनस 5/12 फ्रॉम दिस, व्हाट वी विल गेट 12 - 5 दैट इज 7/12। ठीक है, ये हमारा रिमेनिंग वर्क निकल गया। एंड नाउ टाइम टेकन बाय बी अलोन टू कंप्लीट द रिमेनिंग वर्क, बी अलोन कितने दिन में ये काम करेगा, तो रिमेनिंग काम कितना बचा 7/12 और बी कितने दिन में कंप्लीट कर रहा है 18 डेज में, सो जस्ट मल्टीप्लाइड बाय 18, इसको कट करेंगे, व्हाट विल गेट, विल गेट 10.5 डेज, तो सॉल्व करने पे आएगा 10.5 डेज, दैट इज योर थर्ड ऑप्शन। ठीक है, ये हमारा रिमेनिंग डे वर्क हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 79, what do you call the process of erosion due to the action of snow? इस प्रोसेस को क्या कहते हैं, एक स्टैटिक क्वेश्चन है, याद रखेंगे, इट्स निवेशन। ओके, इसको नाइवेशन भी कह सकते हैं या फिर निवेशन। ठीक है, दैट इज अ इरोजन ऑफ रॉक और सॉइल कॉज्ड बाय द ऑल्टरनेट थाविंग और फ्रीजिंग ऑफ मेल्ट वाटर बीनीथ एट द मार्जिन ऑफ स्नो बैंक्स। ठीक है, तो आपको बस ये याद रखना है, द प्रोसेस ऑफ इरोजन ड्यू टू एक्शन ऑफ स्नो, स्नो के एक्शन से जो इरोजन आता है दैट इज कॉल्ड निवेशन या फिर नाइवेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन 80, द रेशियो ऑफ ए सैलरी टू दैट ऑफ बी सैलरी इज 4:5। ए और बी की सैलरी का रेशियो दिया हुआ है, ए सैलरी गॉट इंक्रीज बाय 10% एंड बी सैलरी गॉट इंक्रीज बाय 20%। व्हाट इज द रेशियो ऑफ द सैलरी टू बी, ए और बी की सैलरी अब क्या होगी, सो द न्यू रेशियो व्हाट विल बी ऑफ ए अपॉन बी, ए की सैलरी 10% बढ़ रही है, लेट अस सपोज देयर सैलरी वाज 100, हम सपोज करेंगे कि दोनों की सैलरी 100 है, ए की सैलरी 10% इंक्रीज हुई, इट विल बिकम 110 एंड बी की सैलरी 20% इंक्रीज हुई, इट विल बिकम 120। ठीक है, ऑफ पहले क्या था इनका रेशियो 4:5, तो 4/5। ठीक है, नाउ सिंपली वी नीड टू सॉल्व दिस, वी विल गेट द न्यू रेशियो 110 into 4/100 whole upon 120 into 5/100, 100 will get cancel, 0 will get cancel, यहाँ पे क्या बचा 11 into 4 and 12 into 5। now what we'll do, 4 1s are 4, 4 3s are 12, अब आ गया हमारे पास 11/15, द रेशियो इज फोर्थ ऑप्शन 11:15, ये आंसर हो जाएगा। ओके, नाउ वी विल सी क्वेश्चन नंबर 81, द इक्वेशन ऑफ द लाइन पासिंग थ्रू। ठीक है, लाइन है वो पास कर रहा है थ्रू 2 and 3 एंड द परपेंडिकुलर टू द लाइन ज्वाइनिंग, और वो परपेंडिकुलर हो जा रहा है किस लाइन से, लाइन ज्वाइनिंग -5, 6 and -6, 5। so suppose that there is a line a b, तो a पे जो पॉइंट्स है वो है -5 and 6 जो कि x1 y1 है, और b पे है हमारे पास पॉइंट्स -6 and 5 जो कि x2 y2 है। ओके, वैल्यूज ऑफ द पॉइंट्स वी आर नोइंग। नाउ इक्वेशन ऑफ द लाइन ए बी, फॉर्मूला क्या होता है जो हम इक्वेशन ऑफ द लाइन पता करने जा रहे हैं, इक्वेशन ऑफ द लाइन ए बी that will be y minus y1 is equals to y2 minus y1 upon x2 minus x1 into x minus x1। ठीक है, so simply we need to put the value, y minus y1 क्या है 6 है, y2 क्या है 5 minus y1 6, x2 क्या है -6 है माइनस, और x1 क्या है -5, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा +5 इंटू x, और x1 क्या दिया हुआ है -5। ठीक है, ये वैल्यूज पुट कर दिया हमने। नाउ वी नीड टू सिंपली सॉल्व इट, ये हो जाएगा -1
दिस विल ऑल्सो बी -1, x -5, ये कैंसिल हो जाएगा. नाउ व्हाट वी आर लेफ्ट विथ, ये हो जाएगा x - y इज इक्वल्स टू -5 में इधर प्लस, दिस इज x + 5, सॉरी यहाँ पे माइनस माइनस प्लस हो जाएगा ना, x - 1, ये +5, ओके. ये जो x1 है वो -5 है, तो माइनस माइनस +5 हो जाएगा यहाँ पे. तो हमारे पास यहाँ बचेगा 5 और ये इधर आ जाएगा तो +6, दैट इज 11. तो x - y + 11 इज इक्वल्स टू 0. ये वैल्यू बच रही है, ये वैल्यू हो जाएगी. अगर हम इसको सॉल्व करें, यहाँ से अगर हम इस इक्वेशन को देखें तो हमारे पास बच क्या रहा है, वी आर लेफ्ट विथ x - y + 11 इज इक्वल्स टू 0. तो द क्वेश्चन इज सेइंग द इक्वेशन ऑफ द लाइन इज परपेंडिकुलर टू दिस, इससे परपेंडिकुलर है, सो दैट इज इक्वल्स टू 0. हमारे पास वैल्यूज हो जाएंगी क्या, x is here, okay, that is perpendicular, so -y plus k is equals to 0, that is x plus y minus k is equals to 0. It passes through 2 and 3. क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है कि वो किससे पास कर रहा है, 2 और 3 से पास कर रहा है. तो हम सिंपल इक्वेशन में पुट कर देंगे 2 + 3 माइनस k इज इक्वल्स टू 0. सो k की वैल्यू क्या हो जाएगी, 5. ठीक है, सो द आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन इज, रिक्वायर्ड इक्वेशन हमारे पास क्या हो जाएगा, x + y -5 इज इक्वल्स टू 0. ये क्वेश्चन हो जाएगा. सो द आंसर अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन इज फर्स्ट ऑप्शन, x + y -5 इज इक्वल्स टू 0. नाउ नेक्स्ट 82. From the given option, which is India's first indigenously built nuclear armed submarine? ठीक है, एक स्टैटिक क्वेश्चन है. फर्स्ट, India's first, it is asking. Answer of this question is third option, INS Arihant. Okay, INS Arihant is India's first nuclear powered submarine. ठीक है, INS Arihant is 6,000 ton submarine with a length of 110 meter and a breadth of 11 meter. याद रखेंगे, एक स्टैटिक क्वेश्चन है. नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 83. सेलेक्ट द मोस्ट एप्रोप्रिएट डिस्क्रिप्शन अबाउट द गिवन सेट ऑफ वर्ड्स. एप्रोप्रिएट डिस्क्रिप्शन, सो पैम्पलेट, न्यूज़पेपर एंड रेडियो. द बेस्ट ऑप्शन इज थर्ड ऑप्शन, ऑल आर मीन्स ऑफ स्प्रेडिंग इंफॉर्मेशन. वी यूज ऑल दीज 3 फॉर स्प्रेडिंग इंफॉर्मेशन. ओके, नाउ लेट्स सी क्वेश्चन नंबर 84. Who formulated the equation E is equals to mc square? ये किसने formulate किया था? So I think this is a very familiar question. Option 3, Albert Einstein. याद रखेंगे, Albert Einstein has propounded the formula E is equals to mc square. E is here energy. E क्या है यहाँ पे? Energy है. M is mass and C is velocity of the light. Velocity of light. ये याद रखेंगे. And this formula was propounded by Albert Einstein in 1905. Next, question number 85. What is Bhuvan? Okay, so the answer of this is option 4, a geo portal of ISRO with 3D imaging capability. ठीक है, Bhuvan is a national geo portal developed and hosted by ISRO. याद रखेंगे, ये इसरो ने होस्ट किया था. इट कंप्राइजेज ऑफ जियो स्पैशियल डेटा सर्विसेज एंड टूल्स फॉर एनालिसिस. ठीक है, सो व्हाट इज भुवन, दैट इज अ जियो पोर्टल ऑफ इसरो विद 3D imaging capability. Question 86. The following line graph shows the population in millions of Istanbul over 6 years from 2013 to 2018. Answer the given question based on the line graph. ठीक है, इस लाइन ग्राफ पे बेस्ड हमें बताना है. सो व्हाट इज द अप्रोक्सीमेट परसेंटेज इंक्रीज इन द पॉपुलेशन ऑफ इस्तांबुल फ्रॉम 2013 to 2018. ठीक है,
2013 से 2018 के बीच में कितना इंक्रीमेंट है, हमें ये देखना है. सो इन 2018 इट वाज 2.8 माइनस 2013 में कितना है 1.3 अपॉन 1.3, जिस ईयर से हम कंपेयर कर रहे हैं उस ईयर को हम डिनोमिनेटर में रखते हैं, इनटू 100. वी विल सॉल्व इट. 15 अपॉन 13 इंटू 100 सॉल्व करेंगे, इट विल कम अप्रॉक्स 115%. ठीक है, यहाँ पे आंसर आ जाएगा 115% के अप्रॉक्स. योर आंसर इज ऑप्शन 4. ठीक है, 115% के अप्रॉक्स है, तो इट विल बी योर आंसर. ओके, नाउ वी विल सी क्वेश्चन नंबर 87. दिस इज अ पाई चार्ट गिवन, और हर पाई चार्ट में कितने परसेंट मैन्युफैक्चरिंग ओवरहेड्स हैं, डायरेक्ट मटेरियल, ट्रांसपोर्टेशन, अदर कॉस्ट एंड डायरेक्ट लेबर. ठीक है, सो क्वेश्चन क्या है, इफ फॉर मैन्युफैक्चरिंग अ सर्टेन क्वांटिटी ऑफ इलेक्ट्रिक केटल द कंपनी हैज टू पे 56,000 टूवर्ड्स डायरेक्ट मटेरियल. तो डायरेक्ट मटेरियल में परसेंटेज क्या है, 28% दिया हुआ है क्वेश्चन में, यू कैन सी है. तो ये हमारा कितने रुपए के बराबर है, 56,000. ठीक है, सो इट इज आस्किंग देन हाउ मच विल बी द मैन्युफैक्चरिंग ओवरहेड कॉस्ट. तो ये कितना कॉस्ट करेगा, तो वी हैव टू फाइंड आउट 23%. ओके, सो 56,000 डिवाइडेड बाय 28 इंटू 23. ठीक है, सो सॉल्व करेंगे, वी विल गेट 46,000. सो द मैन्युफैक्चरिंग ओवरहेड कॉस्ट रुपीज 46,000. दैट इज योर फोर्थ ऑप्शन. ये आंसर हो जाएगा. नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 88. द फॉलोइंग बार shows the increase in the production of corns in tons for over 4 years from 2012 to 2015. ये हमारे पास ग्राफ दिया हुआ है, इसमें बताना है दैट व्हाट इज अ परसेंटेज इंक्रीज बताना है अप टू 2 डेसिमल प्लेस इन द प्रोडक्शन कॉर्न इन 2015 एज कम्पेयर टू द प्रीवियस ईयर के कंपैरिजन में. तो अब हम वैल्यू देखेंगे 2015. ठीक है, कितना है 45, और प्रीवियस ईयर में कितना था 41, अपॉन जिस ईयर से कंपेयर करते हैं उसको हम नीचे डिनोमिनेटर में लिखते हैं इंटू 100. इसको सॉल्व करेंगे, 4 अपॉन 41 इंटू 100 we will get 9.75%. okay, that is option third, 9.75%. ठीक है, ये क्वेश्चन थोड़े लेंथी देखने में है बट दे आर इजी क्वेश्चंस बेस्ड ऑन ग्राफ एंड ऑल. इस ईयर के पेपर में हमें ग्राफ के क्वेश्चन ज्यादा दिख रहे हैं. नाउ क्वेश्चन नंबर 89. द फॉलोइंग लाइन ग्राफ, ये लाइन ग्राफ दिख रहा है ऑफ एक्स एंड वाई. क्वेश्चन क्या है, इन विच ईयर द एब्सोल्यूट डिफरेंस बिटवीन द क्वांटिटी ऑफ वॉचेस मैन्युफैक्चर्ड बाय एक्स एंड वाई बी मैक्सिमम. एक्स और वाई के द्वारा मैक्सिमम प्रोडक्शन है, तो हमें ये बताना है. सो इफ यू सी फॉर 2016, अगर हम 2016 की बात करें, इट इज 130 एंड 100. ठीक है, 130 माइनस 100 30. इफ यू टॉक अबाउट 2017, 115 माइनस 80 दैट इज 35. 2018 की बात करें, 125 माइनस 108 दैट इज 17. and if you talk about 2019, so 160 minus 150 that is 10. तो आपको इसमें दिख रहा है कि मैक्सिमम 35 है, मींस ईयर 2017 इज मैक्सिमम. बाकी ये दोनों ईयर तो ऑलरेडी नीचे हैं, तो इनको तो कैलकुलेट करने का कोई मतलब नहीं है. बट हेयर वी कैन सी दैट इट इज 35, सो इट इज ईयर 2017. ठीक है, तो हमारे पास ऑप्शन थर्ड आंसर हो जाएगा 2017. क्वेश्चन 90. Select the combination of the mathematical sign that when sequentially placed in the blanks of the given equation will balance the equation. ठीक है, तो हमारे पास इक्वेशन क्या है 12, 13, 12, 24. हमें यहाँ पे इक्वेशन सेट करना है. तो हाउ वी आर गोइंग टू मेक इट इक्वल, वी नो दैट 12 3s आर 36 होता है. ठीक है, 36 में अगर हम -12 कर दें तो हमारे पास 24 आ जाएगा. तो मल्टीप्लाई माइनस एन इक्वल टू, दैट इज द फर्स्ट ऑप्शन. मल्टीप्लाई माइनस इक्वल टू, ये यहाँ पे सेट हो जाएगा, तो ये क्वेश्चन बन जाएगा. ठीक है, सो योर फर्स्ट ऑप्शन इज द करेक्ट आंसर. नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 91. सेलेक्ट द वेन डायग्राम दैट बेस्ट रिप्रेजेंट द फॉलोइंग रिलेशन, एनवी, फियर, इमोशन. इन तीनों का बेस्ट रिलेशन कहाँ पे आ रहा है. सो वी नो दैट बेस्ट रिलेशनशिप बिटवीन envy, fear and emotion by Venn diagram is
दैट एनवी एंड फियर बोथ आर पार्ट ऑफ इमोशन। एनवी और फियर दोनों ही क्या है, पार्ट ऑफ इमोशन है। तो जो थर्ड पार्ट है, इमोशन के अंदर एनवी और फियर दोनों ही आते हैं। सो दिस डिस्क्राइब्स द बेस्ट रिलेशनशिप। 91 में थर्ड ऑप्शन आंसर हो जाएगा। Okay, now we will see question number 92. A, B, C, D, F and H are the names of three flowers. ठीक है, ये जो नाम दिए हुए हैं ये नेम्स ऑफ थ्री फ्लावर्स, वन फ्रूट एंड टू एनिमल्स हैं। ठीक है, इसमें से तीन फ्लावर्स हैं, एक फ्रूट है और दो एनिमल्स हैं पांचों में। ए बी आर नॉट फ्लावर्स। ए और बी जो है वो फ्लावर नहीं है। ठीक है, और फ्लावर हमारे पास कितने हैं, तीन है। डी इज नीदर फ्रूट नॉर फ्लावर। डी जो है वो फ्रूट भी नहीं है, फ्लावर भी नहीं है, तो डी क्या है, एनिमल है। ये क्लियर हो गया। हमारे पास सिर्फ एक फ्रूट है, ओनली वन फ्रूट। ठीक है, तो डी अगर एनिमल है, ए एंड बी आर नॉट फ्लावर्स। ए और बी फ्लावर्स नहीं है। ए इज नॉट एन एनिमल। ए एनिमल भी नहीं है, तो ए क्या है, ए सिर्फ एक फ्रूट है, वन फ्रूट। ठीक है, और बी तो फ्लावर है ही नहीं, तो बी भी क्या है, बी भी एक एनिमल है। क्लियर। तो यहाँ क्वेश्चन पूछ क्या रहा है, विच वन अमंग द फॉलोइंग इज द एनिमल। तो बी हमारा एनिमल हो जाएगा। फर्स्ट ऑप्शन इज योर आंसर। पहले ऑप्शन में दिया है ना, ए एंड बी आर नॉट फ्लावर्स। ए और बी फ्लावर्स नहीं है, जिसमें से ये क्लियर हो गया कि ए इज नॉट एन एनिमल, एनिमल नहीं है, तो एक ही फ्रूट बचा। तो ए वो एक फ्रूट हो गया, तो बी जब फ्लावर नहीं है तो बचा क्या, एनिमल, तो बी एनिमल है। क्वेश्चन में पूछ रहा है विच अमंग द फॉलोइंग इज द एनिमल, तो दिए हुए ऑप्शन में और कौन एनिमल है, ऑप्शन बी। डी भी एनिमल है, बट ऑप्शन में डी नहीं दिया है, तो बी हमारा एनिमल हो जाएगा यहाँ। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 93। एबी एंड जैक आर फादर एंड सन। ठीक है, एबी क्या है, फादर है, एंड जैक इज अ सन। जैक इज ग्रैंड सन ऑफ पॉलिनो, साबरना एंड माता आर द डॉटर एंड मदर रेस्पेक्टिवली। अब यहाँ पर रिलेशन हमें बताना है। एबी जो है दैट इज अ फादर ऑफ जैक। ठीक है, एंड जैक इज अ ग्रैंड सन ऑफ पॉलिनो and what is given, Sabrina and Martha are the daughter and mother respectively, daughter and mother. So जो पॉलिनो है, if Agantha and Polino are married, तो who is the wife of Polino here, Agatha। ठीक है, वो उसकी वाइफ है, हस्बैंड वाइफ है ये। So who is the granddaughter of Agatha, that's a Sabrina। Clear? So we have Sabrina here. Now the question is how is Jack related to Sabrina। तो ये Jack Sabrina से कैसे related होगा, तो ये इसका ग्रैंडसन है। ओके, किसका, पॉलिनो का। और सबरीना क्या है, सबरीना इज ग्रैंड डॉटर ऑफ दिस पर्सन। सो ऑब्वियसली बात है दोनों भाई बहन होंगे। सो इट इज जैक इज अ ब्रदर, जैक इज अ ब्रदर ऑफ सबरीना। सो ऑप्शन 2 इज आंसर। 94 पे आएंगे। नंबर 94, सेलेक्ट द अल्फा न्यूमेरिक क्लस्टर दैट कैन रिप्लेस द क्वेश्चन मार्क। सो इफ यू सी द सीक्वेंस, एस से क्यू पे आएंगे, दैट इज -2, Q2 next number will also be -2 and that next number to M should also be -2, M से K तक आएंगे, that is also -2। तो जो मिसिंग है वो क्या हो जाएगा, Q से पहले सेकेंड प्लेस पे क्या आ जाएगा, O। ओके, सो दैट मिसिंग नंबर इज O। तो ऐसे ही एलिमिनेट हो जाएगा, ऑप्शन में फर्स्ट ऑप्शन आंसर हो जाएगा। ओके, एंड इफ यू सी द नंबर फॉर्म, it's a square of 9, it's a square of 8, then definitely the next one will be the square of 7, that is 49। ठीक है, तो आपका ऑप्शन फर्स्ट ऑप्शन है। नेक्स्ट 95, सेलेक्ट द नंबर दैट कैन रिप्लेस द क्वेश्चन मार्क। सो 18 से अगर हम 31 में जाएं तो क्या होगा, +3 and 1, 13 +13। 31 से 44 में आएंगे, अगेन +13। 31 to 57 +13, 57 to 70 +13। सो ऑब्वियस सी बात है 70 में +13 करेंगे, सो विल गेट 83, दैट इज योर ऑप्शन फर्स्ट, दैट्स योर आंसर। Now we will see question number 96. This is a Venn diagram. What is the best relationship between the book, textbook, novels and notebooks? So if you see novels, textbook and notebook, these all are a form of book. ये सभी क्या है? These all are a form of book. Okay?
that all comes in the categories of books. So we can say books having textbook, novels, notebooks. So the best description is in fourth option. Fourth option is your answer. 97. Without assuming anything beyond the information given, select the correct nature of the relationship between the two events A and B. दो events दिए हुए हैं. Event A क्या है? Ronit went to the dentist and event B is Ronit had a toothache. तो हमें बताना है यहाँ पर event B is the effect and event A is then immediate and principal cause. Effect and cause बताना है यहाँ पे. So is it the answer? No. What about it is saying that event B is the effect and event A is the immediate and principal cause. तो ऐसा नहीं है. ठीक है. Second option कह रहा है event A is the effect but event B is not an immediate and principal cause. No, it is the cause. Option third is saying that event B is effect but A is not an immediate cause. Wrong. Fourth option is correct because after toothache or some any other problem in the tooth, any person goes to the dentist. So event A क्या है? Effect है and event B क्या है? Immediate cause and principal cause. ठीक है. Immediate and principal cause event B है. तो ये ऑप्शन सही है दैट इवेंट ए इज द इफेक्ट. ये उसका इफेक्ट होगा ना. और कॉज क्या है? इमीडिएट. और प्रिंसिपल कॉज क्या है? वो है ऑप्शन बी दैट ही हैज अ टूथेक. नेक्स्ट 98. सेलेक्ट द वेन डायग्राम बेस्ट डिस्क्राइब द रिप्रेजेंटेशन relationship of institution, hospital and university. So hospital, university both are the types of institution. Hospital और university दोनों एक types of इंस्टीट्यूशन है. सो द बेस्ट रिलेशन इज ऑप्शन थर्ड. ये एक इंस्टीट्यूशन है जिसमें हॉस्पिटल और यूनिवर्सिटीज आ रही हैं. नेक्स्ट 99. विदाउट अज्यूमिंग एनीथिंग. अगेन इवेंट दिए हुए हैं और हमें बताना है द टीचर गेव ज़ारा सीवियर पनिशमेंट. ज़ारा's पेरेंट्स हैव स्पॉइल्ड हर. तो इसमें इवेंट और कॉज क्या है? तो ऑब्वियस सी बात है द टीचर गेव ज़ारा सीवियर पनिशमेंट. दैट इज अ इवेंट. So from that event, that is the reason that event A has happened. तो उसका cause क्या रहा होगा? कुछ अलग reason होगा ना कि ये that Zara's parents have spoiled her. Okay, ये इसका reason हो जरूरी नहीं है. Maybe she has done some mistake in the class by her own, not because of her parents. तो first option हमारा आंसर हो जाएगा. Event A is the effect, but event B is not the immediate and principal cause. इवेंट बी इमीडिएट या प्रिंसिपल कॉज नहीं हो सकता है. नेक्स्ट एंड द लास्ट क्वेश्चन फॉर टुडे. राकेश इज मैटर्नल ग्रैंडफादर ऑफ राधा एंड पैटर्नल ग्रैंडफादर ऑफ प्रेरणा. ओके, सो हियर इज राकेश who is maternal grandfather of Radha and paternal grandfather of Prerna. So Rakesh has only two child, Raman and Radha's mother. हाउ इज प्रेरणा रिलेटेड टू रमन. तो प्रेरणा और रमन के बीच में क्या रिलेशन है? राकेश के सिर्फ दो बच्चे हैं. वन इज रमन एंड वन इज राधाज मदर, जो राधा की मदर है, दैट. सो हमें रिलेशन बताना है प्रेरणा और रमन के बीच में. तो ऑब्वियसली बात है शी विल बी अ डॉटर. ओके, सो शी इज अ डॉटर ऑफ रमन. क्लियर? So we have completed all 100 question. Tomorrow I am going to provide you a new previous year question paper. So do like and subscribe my channel for more videos. Thank you.